अस्सलाम वालेकुम। ये हमारे भाई हैं शेर अली। इनके पास रिंग नेक पैरेट के कुछ चिक्स हैं, तो ये काइंडली आज हमें इनके बारे में इंफॉर्मेशन देंगे। ये तकरीबन सर ये कितना इनकी एज कितनी होगी? इसकी तकरीबन 1 मंथ हो गया आज। अच्छा, और ये सर आपने घर में आपके पास इनका फार्म है या कहीं से ख़रीदे हैं? ये मैंने अपने गांव में एक दरख्त है ना सफ़ेदी की, जी इसमें मैंने चढ़ गया उसके ऊपर। जी और मेरा बहुत शौक़ जो है ना वो परिंदों के साथ है ज़्यादातर, और परिंदों के साथ है और पौधों के साथ है ना। तो आया सर आज आप हमें ये बताएंगे कि ये बातें करते हैं या नहीं, और इनमें मेल और फीमेल की कोई क्वालिटीज़ आपको जो पता हो? हाँ, ये जब अगर पालते हो ना घर में, ज़रूर घर में तकरीबन इसको पालो ना 1 साल 2 साल, तो फिर ये बातें करना भी शुरू करता है। और आपने बात की है कि मतलब इसकी मादा और नर की किस तरह पता चलता है ना, ये जो जिसकी सर जो है ना थोड़ी बड़ा होता है ना, और जी। इधर लकीर होती है ना, तो मादा होते हैं, नर होते हैं। और जो ये छोटी सर वाला होती है ना, इसके वो खज होते हैं ना। चोंच भी जो है ना, इसकी चोंच भी पता चलता है, और इधर लकीर होते हैं ना, इससे पता चलता है फिर ये मतलब ये नर है, ये खज है। अच्छा, तो काइंडली सर आज अगर आप हम आपसे इनमें से एक मांगना चाहें तो क्या आप हमें कोई देना पसंद करेंगे? आपको अगर आप मांगे ना तो आपसे तो ये अच्छा नहीं है, ज़रूर दे देंगे। जी। क्योंकि आप तो दोस्त हो ना, दोस्त से तो सर भी कुर्बान है, तोता क्या सर भी कुर्बान है। लेकिन मेरा बहुत शौक़ है ना। अच्छा। मैं घर में भी पाला हुआ ऑस्ट्रेलियन तोते पाले हुए हैं, यही पाली हुई है वगैरह, मुख्तलिफ किस्म जानवर पाली हुए हैं ना। अच्छा, मतलब आपका इन चीज़ों में इंटरेस्ट है? इंटरेस्ट भी है और बहुत एक्सपीरियंस भी है इसमें। अच्छा, थोड़ा सा आप इनको ये तो बिल्कुल जब से मैं इनसे वीडियो कर रहा हूँ कोई हिल रहे नहीं है, तो काइंडली आप अगर इनको थोड़ा सा हिलाएं ताकि हमें इनको दिखाएं कि चलते किस तरह हैं इनका। मुझे तो ये बहुत बीमार से अपसेट लग रहे हैं। ये असल में बीमार नहीं है, अभी इसको खाना शाना दिया है ना, पानी वगैरह दिया है ना। जी जी जी। ये पता नहीं इसकी अभी तकरीबन तो 2 दिन हो रहा है ना, घोंसले से निकाला है। जी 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 शायद जी। इस वजह से अपने माँ बाप याद होंगे, आ रहे होंगे ना अच्छा इसको। अच्छा अच्छा। तो सर इसमें बस हम तो ये आपको कहेंगे कि काइंडली इनकी हिफाजत कीजिए, और हमारे साथ हमेशा आप इस चैनल पे रहिए और हमें मालूमात देती रहिए। मैं इस तरह हिफाजत करूँगा, मतलब जिस तरह अपनी हिफाजत करता हूँ ना, जी। इस तरह इसकी भी हिफाजत करूँगा, क्योंकि मुझे ठीक। बहुत शौक़ है अच्छा। परिंदे पालने का, पौधों ठीक वगैरह के ठीक मुझे बहुत ठीक शौक़ है। ठीक। तो काइंडली सर मतलब इसका 1 या साल 1.5 साल में ये बातें सीख जाएंगे? तकरीबन हाँ, इस तरह टाइम लगता है ना, 4 महीने 4 साल चलो 3 साल। ओके ओके ये सर, लगता है। बहुत मेहरबानी थैंक बहुत यू मेहरबानी। ओके वेरी सर, मच, अस्सलाम थैंक वालेकुम। यू।